एक ऐसा दानी जो अपना सर्वस्व दान कर दिए, कभी अपने लिए कुछ भी नहीं रखा, कभी प्राणों की चिंता नहीं की, दान धर्म को निभाने के लिए अपनी प्राण तक दान कर दिए। इस महादानी को मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ। इसे लोग अनेक नामों से जानते हैं। लोग कभी किसी ने कर्ण कहा, तो कभी किसी ने सूत्र पुत्र, तो कभी किसी ने अधिवत पुत्र कहकर बुलाया। भाग्य और समय ने खूब खेलता रहा और विपदाएं ही विपदाएं भेजती रही, परंतु अपनी कभी हार नहीं मानी। अपने बाहुबल से ये साबित किया कि हाँ, मैं वही कर्ण हूँ जो लोग सूर्यपुत्र को सूत्रपुत्र कहकर पुकारते हैं। आज की कविता रश्मि रथी की चतुर्थ सर्ग आप सभी को समर्पण करता हूँ। वेम यज्ञ अति कठिन कुंड में कौन वीर बलि देगा, धन मन धन सर्वस्व होम कर अतुल्य यश लेगा। हरि की समूख भी न हार जिसकी निष्ठा ने मानी, धन्य धन्य राधे बधुता के अद्भुत अभिमानी। पर जाने क्यों नियम एक अद्भुत जग में चलता है, भोगी सुख भोगता तपस्वी और अधिक जलता है। हरियाली है जहाँ जल्द भी उसी खंड के वासी, मर की भूमि मगर रह जाती है प्यासी की प्यासी। और वीर जो किसी प्रतिज्ञा पर आकर अवता है, सचमुच उसके लिए उसे सब कुछ देना पड़ता है। नहीं सदा भी सिका दौड़ती द्वार पाप का पाकर, दुख भोगता कभी पुण्य को भी मनुष्य अपना कर। पर तब भी रेखा प्रकाश की जहाँ कहीं हंसती है, वहाँ किसी प्रज्वलित विनर की आभा बसती है। उसने छोड़ी नहीं लीक विपदाओं से घबरा कर, दिज्जक को रोशनी टिक अपनी जान गवाकर। नरता का आदर्श तपस्या के भीतर पलता है, देता वही प्रकाश आग में जो अभितल जलता है। आजीवन झेलते दाह का दंश वीर व्रतधारी, हो पाते तब कहीं अमरता के पद के अधिकारी। प्रण करना है सहज कठिन है लेकिन उसे निभाना, सबसे बड़ी जांच है व्रत का अंतिम मूल चुकाना। अंतिम मूल न दिया अगर तो और मूल्य देना क्या, करने लगे मुँह प्राणों का तो फिर प्राण लेना क्या। सस्ती कीमत पर बिकती रहती जब तक कुर्बानी, तब तक सभी बने रह सकते त्यागी बलिदानी। पर महंगी में मूल तपस्या का देना दुष्कर है, हंसकर दे यह मूल न मिलता वह मनुष्य घर घर है। जीवन का अभियान दान बल से अजस्त्र चलता है, उतनी बढ़ती ज्योति स्नेह जितना नल्प जलता है। और दान में रोकर या हंसकर हम जो देते हैं, अहंकार बस उसे स्वयं का त्याग मान लेते हैं। यह न स्वयं का त्याग दान तो जीवन का झरना है, रखना उसको रोक मृत्यु के पहले ही मरना है। इस पर करते कृपा वृक्ष यदि अपना फल देते हैं, गिरने से उसको संभाल क्यों रोक नहीं लेते हैं। ऋतु के बाद फलों का रुकना डालों का सरना है, मुँह दिखलाना दे वस्तु पर आत्मघात करना है। देते तब इसलिए कि वे सो में मत कीट समाये, रहे डालियाँ स्वस्थ और फिर नए नए फल आए। सविता देती बावी की पाकर उसे सुपूर्वित घन हो, बरसे मेघ भरे फिर सविता उदित नया जीवन हो। आत्मदान के साथ जगजीवन का भी जूनाता है, जो देता जितना बदले में उतना ही पाता है। दिखला ना कर पन आए अपने धोखा खाना है, रखना दान पुण्य व्यक्ति निज का ही रह जाना है। व्रत का अंतिम मोल चुकाते हुए न जो रोते हैं, पूर्ण काम जीवन से एकाकार वही होते हैं। जो नर आत्मदान से अपना जीवन घट भरता है, वही मृत्यु के मुख में भी पड़कर न कभी मरता है। जहाँ कहीं है ज्योति जगत में, जहाँ कहीं उजियाला, वहाँ खड़ा है कोई अंतिम मोल चुकाने वाला। व्रत का अंतिम मोल राम ने दिया त्याग सीता को, जीवन की संगनी प्राणों की मणि को सुपनीता को। दिया स्थित देकर दिधि चीने सीबी ने अंक तव कर, हरिचंद्र ने कफन मांगते हुए सत्य पर अर कर। ईसा ने संसार हेतु सूली पर प्राण गवाकर, अंतिम मूल दिया गांधी ने 3 गोली खाकर। सुन अंतिम ललकार मोल मांगते हुए जीवन की, सहमद ने हंसकर उतार दी त्वचा समूचे तन की। हंसकर लिया मरण होठों पर जीवन का व्रत पाला, अमर हुआ सुख रात जगत में पीकर विष का प्याला। मरकर भी मनसूर नियति की सह पाया न ठिठोली, उत्तर में 100 बार चीख कर बोटी बोटी बोली। दान जगत का प्रकृति धर्म है, मनुष्य व्यर्थ डरता है, एक रोज तो हमें स्वयं सब कुछ देना पड़ता है। बचते वही समय पर जो सर्वस्व दान करते हैं, ऋतु का ज्ञान नहीं जिनको वो देकर भी मरते हैं।
कर्ण वीर विक्रमी दान का अंतिम मृग व्रतधावी, पाल रहा था बहुत काल से एक पुण्य प्रभावी। रवि पूजन के समय सामने जो याचक आता था, मुँह मांगा वह दान कर्ण से अनायास पाता था। फहर रही थी मुक्त चतुर्थ यश की विमल पताका, कर्ण नाम पर गया दान की अतुलनीय महिमा का। सदा सहित नमन करते सुन नाम देश के ज्ञानी, अपना भाग समझ भजते थे उसे भाग्यहत प्राणी। तब कहते हैं एक बार हटकर प्रत्यक्ष समर से, किया नियति ने बार कर्ण पर छिप कर पुण्य विवर से। व्रत का निकस दान था अब की चढ़े निकस पर काया, कठिन मूल्य मांगने सामने भाग्य देह धर आया। एक दिवस जब छोड़ रहे थे दिनमणि मध्य गगन को, कर्ण जानवी तीर खड़ा था मुद्रित किए नयन को। कटिटक डूबा हुआ सबील में किसी ध्यान में रत सा, अम्बूधि में आकटक निजमति कनक खतिज पर्वत सा। हंसती थी रसिया रजत से भरकर, बावी विमल को हो उठी थी स्वयं छू कवच और कुंडल को। किरण सुधा पी स्वयं मोद में भरकर दमक रहा था, कदली के चिकने पातों पर पारस चमक रहा था। बिगहलता विबुद बिताल में तट पर चहक रहे थे, धूप दीप कपूर फूल सब मिलकर महक रहे थे। पूरी कर पूजा उपासना ध्यान कर्ण ने खोला, इतने में ऊपर तट पर खरपतवार कहीं कुछ डोला। कहा कर्ण ने कौन उधर है बंधु सामने आओ, मैं प्रस्तुत हो चुका स्वस्थ हो निज आदेश सुनाओ। अपनी पीड़ा कहो कर्ण सबका विनीत अनुचर है, यह विपिन का सखा तुम्हारा सेवा में तत्पर है। मांगो मांगो दान अन्न या बसन धाम या धन दूं, अपना छोटा राज या कि यह क्षणिक क्षुद्र जीवन दूं। मेघ भले लौटे उदास हो किसी रोज सागर से, याचक फिर सकते निवास पर नहीं कर्ण के घर से। पर का दुख हरण करने में ही अपना सुख माना, भाग्यहीन मैंने जीवन में और स्वाद क्या जाना। आओ उन्नत बनूं तुमको भी अनायास तुम्हारा देकर, उपकृत करो मुझे अपनी संचित निधि मुझसे लेकर। अरे कौन है भिक्षु यहाँ पर और कौन दाता है, अपना ही अधिकार मनुज नाना विधि से पाता है। कर पसार कर जब भी तुम मुझसे कुछ ले लेते हो, तृप्त भाव से हे मुझे क्या चीज़ नहीं देते हो। दीनों का संतोष भागहीनों की गदगद बानी, नयन कुंवर में भरा लबालब कृतज्ञता का पानी। हो जाना फिर हरा इगो से मुरझाए अधरों का, पाना शीर्ष वचन प्रेम विश्वास अनेक नरों का। इससे बढ़कर और प्राप्ति क्या जिस पर गर्व करूँ मैं, पर को जीवन मिले अगर तो हंसकर क्यों न मरूँ मैं। मोल तोल कुछ नहीं मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए, मुँह मांगा ही दान सभी को हम हैं देते आए। गिरा गहन सुनचकित और मन ही मन कुछ भरमाया, लता ओट से एक बीप सामने कर्ण के आया। कहा कि जय हो हमने भी है सुनी सुकृति कहानी, नहीं आज कोई त्रिलोक में कहीं आप सादान। नहीं फिराते एक बार जो कुछ मुख से कहते हैं, पवन पालन के लिए आप बहुभांति कष्ट सहते हैं। आश्वासन से ही अभी तो हो सुख भी बन पाता है, कर्ण वचन सर्वत्र क्रियावाचक माना जाता है। लोग दिव्य सत सत प्रणाम निष्ठा के बतलाते हैं, शिविर धीची प्रहलाद कोटि में आप गिन जाते हैं। सबका है विश्वास मृत्यु से आप न डर सकते हैं, हंसकर प्रण पालन के लिए प्रण न्यौछावर कर सकते हैं। ऐसा है जो मनुष्य लोक निश्चर आदर पाएगा, स्वर्ग किसी दिन भीख मांगने मिट्टी पर आएगा। किंतु भाग है बलि कौन किससे कितना पाता है, यह लेखा नर के ललाट में ही देखा जाता है। क्षुद्र पात हो मगन कूप में जितना जल लेता है, उसे अधिक बावी सागर भी उसे नहीं देता है। अतः व्यर्थ है देख बड़ों को बड़ी वस्तु की आशा, किस्मत भी चाहिए नहीं केवल ऊंची अभिलाषा। कहा कर्ण ने वृथा भाग से आप डरे जाते हैं, जो है समुख खड़ा उसे पहचान नहीं पाते हैं। विधि ने क्या था लिखा भाग में खूब जानता हूँ मैं, बाहों को पर कहीं भाग से बलि मानता हूँ मैं। महाराज ऊधम से विधि का अंक उलट जाता है, किस्मत का पासा पौरुष से हार पलट जाता है। और उच्च अभिलाषाएँ तो मनुष्य मात्र का बल है, जगा जगा कर हमें वही तो रखता निज चंचल है। आगे जिसकी नज़र नहीं वह भला कहाँ जाएगा,
अधिक नहीं चाहता पुरुष वह कितना धन पाएगा। अच्छा अब उपचार छोड़े बोलिए आप क्या लेंगे। सत्य मानिए जो मांगेंगे आप वही हम देंगे। मही डोलता और डोलता नभ में देव निरल भी, कभी कभी डोलता समर में किंचित वीर हृदय भी। डोले मूल अचल पर्वत या डोले ध्रुव तारा, सब डोले पर नहीं डोल सकता है वचन हमारा। भली भांति कस कर दाता को बोला नीच भिखारी, धन्य धन्य राधे दान की अति अमोघवत धारी। ऐसा है औदार तभी तो कहता हर याचक है, महाराज का वचन सदा सर्वत्र क्रियावाचक है। मैं सब कुछ पा गया प्राप्त कर वचन आपके मुख से, अब तो मैं कुछ लिए बिना भी जा सकता हूँ सुख से। क्योंकि मांगना है जो कुछ उसके कहते डरता हूँ, और साथ ही एक दुविधा का भी अनुभव करता हूँ। कहीं आप दे सके नहीं जो कुछ मैं धन मांगूंगा, मैं तो भला किसी विधि अपनी अभिलाषा त्यागूंगा। किंतु आपकी कृति चांदनी फीकी हो जाएगी, निष्कलंक विधु कहाँ दूसरा फिर वसुधा पाएगी। है सुकर्म क्या संकट में डालना मनस्वी नर को, प्रण से डिगा आपको दूंगा क्या उतर जग भर को। सब कहेंगे मुझे कि मैंने पुण्य मही का लूटा, मेरे ही कारण अभंग प्रण महाराज का टूटा। अतः विदा दे मुझे खुशी से मैं वापस जाता हूँ, बोल उठा राधे आपको मैं अद्भुत पाता हूँ। सुर हैं या कि अक्ष हैं अथवा हरि के मायाचर हैं, समझ नहीं पाता कि आप नर हैं या योनि ईतर हैं। भला कौन सी वस्तु आप मुझ नस्वर से मांगेंगे, जिसे नहीं पाकर निराश हो अभिलाषा त्यागेंगे। गोधरती धन धाम वस्तु जितनी चाहे दिलवा दूं, इच्छा हो तो शीश काट कर पद पर यहीं चढ़ा दूं। या यदि साथ लिया चाहे जीवित संदेह मुझको ही, तो भी वचन तोड़ का होऊंगा नहीं विप्र का द्रोही। चलिए साथ चलूँगा मैं साकल्य आपका ढोते, सारी आयु बुता दूंगा चरणों को धोते धोते। सारी आयु बिता दूंगा चरणों को धोते धोते।